अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर मलिक और आज की जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि मेरे जितने भी दोस्त हैं या कस्टमर जो कि पाकिस्तान में कोई भी किसी भी ब्रांड की गाड़ी यूज़ करते हैं, टोयोटा, होंडा, सुजुकी, एमजी या आजकल जितनी भी न्यू गाड़ियाँ जो है कंपनीज लॉन्च कर रही हैं अपनी गाड़ियाँ पाकिस्तान में। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में फ्यूल प्राइसेस जो है बड़ी हाई होने की वजह से जो है वो अनक्वालिटीड भी जो है मार्केट में दिया जा रहा है, जिसकी वजह से गाड़ियां बहुत सारे मसले मसाइल जो है वो करती हैं। मतलब कि इंजन नॉकिंग करता है, इंजन नॉकिंग की वजह से जो है वो इंजन फॉल्ट में चला जाता है। जब इंजन नॉकिंग होती है तो इंजन का कोई ना कोई पार्ट जो है वो डैमेज हो जाता है। व्हाट्स द रीजन बिहाइंड जस्ट अनक्वालिटीड फ्यूल। जब आप अनऑफिशियल फ्यूल स्टेशन को ज्वाइन करेंगे, वहां से फ्यूल इंसर्ट करवाएंगे अपनी गाड़ी में, तो इट्स मीन कि वो जो है कोई ना कोई दो नंबरी करेंगे। जब फ्यूल आपका दो नंबर है, अनक्वालिटीड है, तो डेफिनेटली आपका इंजन जो है वो नॉकिंग करेगा।